महाराष्ट्र टुडे 24 फोर न्यूज सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा राजकीय दबावामुळे प्रशासनाकडून नागरिकांची हिंसा बडनेराच्या राज टाउनशिपचा मुद्दा गेल्या काही महिन्यांपासून तापत आहे येथील नागरिकांना बेकायदा बांधकामाबाबत वारंवार माहिती देऊन कार्यवाहीची भीती दाखवली जाते असे महापालिका प्रशासनाकडून सांगण्यात येत आहे या टाउनशिपमध्ये एकशे साठहून अधिक कुटुंबे राहतात येथे महापालिकेच्या अधिकाऱ्यांनी वारंवार भेटी दिल्याने व कार्यवाही होण्याच्या भीतीने येथे राहणाऱ्या नागरिकांमध्ये महापालिका प्रशासना विरोधात संतापाची भावना आहे त्यामुळे आज टाउनशिपमध्ये राहणाऱ्या रा रहिवाशांनी महापालिका आयुक्त सचिन कलंत्रे यांची भेट घेऊन मनपा प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांकडून वारंवार येऊन त्रास देणे बंद करण्याची मागणी केली महाराष्ट्र टुडे मराठी साठी बिरो रिपोर्ट अब्दुल शाफिक अमरावती जवळपास एकशे नव्वद परिवार राहतात आणि त्या एकशे नव्वद परिवारामध्ये एकशे नव्वद महिला कमीत कमी, -कमी राहतात आणि आज संपूर्ण महाराष्ट्रात लाडकी बहीण योजने लाडकी बहीण योजना ही मोठ्या उत्साहाने यांनी लाँच केली परंतु ह्या एकशे नव्वद परिवारातल्या ज्या महिला यांच्या बहिणी नाहीत त्या पंधराशे रुपये देऊन त्यांचे लोकप्रतिनिधी सरकारमधले लोकप्रतिनिधी यांच्या विरुद्ध इलिगल कारवाई करण्यासाठी सरकारी अधिकाऱ्यांना बाध्य करत आहे आणि आम्ही हा ही गोष्ट कधी होऊ देणार नाही शिवसैनिक प्रत्येक कुठल्याही गोष्टीची अडचण आली समस्या आली त्या ठिकाणी दूर करण्यासाठी स सर्वप्रथम हजर असतो आणि म्हणून आम्ही आज या राज ठाऊनशीलमध्ये असलेल्या आमच्या सर्व भगिनींना न्याय देण्यासाठी कुठलंही असंवैधानिक काम त्या ठिकाणी होऊ न देण्यासाठी त्या ठिकाणी आलेलो आहे आणि जर असं काम त्या ठिकाणी होत असलं तर आम्ही आमरण उपोषण उपोषणसुद्धा करू संपूर्ण शिवसेना त्या ठिकाणी हजर राहील आणि एकही काम यांच्या विरुद्ध आम्ही होऊ देणार नाही त्या अगोदर त्यांना शहरातले अनेक इल्लिगल काम आहेत ते दूर करावं लागतील या ठिकाणी इल्लिगल काम कुठलं झालेलंच नाही आहे परंतु त्यांचा आरोप आहे तर त्यांनी सर्वप्रथम त्याची तपासणी करावी संवैधानिक पद्धतीने त्यांना नोटीस द्यावी त्यानंतरच पुढची कारवाई करण्यासाठी त्या ठिकाणी गेलं पाहिजे असं न करता ते कुठलीही कारवाई न करता डायरेक्ट कुठलीही नोटीस न देता सरळ त्या ठिकाणी अधिकारी जात आहे त्यांना धमकावत आहे तुमच्यावर तीनशे त्रेपन्न दाखल करू महिलांना सांगताय की तुमचे फ्लॅट जाणार आहे म्हणजे ज्या महिलांनी एक एक पैसा जोडून आपले सोने नाणे दागिने विकून ते फ्लॅट्स घेतलेले आहे मोठ्या कठीण परिस्थितीत ते आपल्या

अपने अमरावती शहर के नो हिंदू मुस्लिम करते करते हम लोगों को आपस में लड़ाने के लिए कोशिश कर रहे पर हम उस माह के लाल है कि हम किसी के बातों में नहीं आएंगे और हम हमारे हिंदू सिख ईसाई मुस्लिम सबके साथ में मेरा पाठिम्बा है महाकाली शक्ति पीठ का और जो मंडेरा में जो टाउनशिप के जो हमारे बहन भाइयों ने जो कर्जा ले लेके अपना गहना ले लेके जो बेच बेच के जो इन्होंने जो फ्लैट खरीदे हैं मुझे विश्वास है हमारे मनपा सर के ऊपर कि हमारे बहन भाइयों ने जो कर्जा ले लेके ऊपर जो फ्लैट इन्होंने लिए है उसके ऊपर अतिक्रमण ना चलाये जाए अगर उसके ऊपर कभी किसी कोई लीडर के बोलने से अगर मनपा आयुक्त तो ये चीज करते है तो मैं खुद पूरे भंडारा शहर के लिए नहीं पूरे अमरावती शहर के लिए हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इनके सबके लिए मैं अमराव पे बढ़िया हुआ यहाँ पे आके पहली बात तो मुझे हमारे मनपा सर उपायुक्त तो मनपा सर पे मुझे विश्वास है कि यह अन्याय हमारे सी हिंदू मुस्लिम के ऊपर कोई भी चीज का अन्याय नहीं होगा ये मुझे विश्वास है आज मैं आपको आश्वासन दे रहा हूँ और ऐसा कभी अन्याय होता है आप लोगों के साथ में तो आप लोग भी आधी रात को आवाज देना मैं आपके साथ में रहूंगा ये कुछ अमरावती शहर के लोग ऐसे है गंदे लोग गंदे से गंदे इन्होंने खुद की राजकारण के लिए हिंदू मुस्लिम कर दिए और हमारे साधु महात्माओं के खंदे पे बंदूक रख के चला रहे हैं तो एक चीज मैं ये चीज अमरावती शहर में होने नहीं दूंगा आप लोग मेरे साथ में है ना आप आपके है ना आप लोग और मैं महाकाली शक्ति पीठ अमरावती शहर के और से और क्रांति दल के और से मैं इन सभी भाई बहनों को एक तो बंडेरा में जिसमें जितने भी हिंदू लोग मुस्लिम लोग रहते हैं सिख लोग ईसाई लोग रहते हैं उनके साथ लाल खड़ी पे जितने लोग रहते हैं चांदनी चौक और पठान चौक पे जो लोग रहते हैं मेरे भाई बहन हिंदू मुस्लिम सब जने उनका मेरे को खुद को पाठिंबा है महाकाली शक्ति पीठ की तरफ से अगर नमूने वाले भी जो लोग रहते हैं नमूने वाले भी क्योंकि नमूने में एक चक्कर ऐसा हो गया था बहुत बड़े तीन चार पार्टनर थे उनका इस्पा मसाज पे रेट डाले थे तो उसमें हमारे मुस्लिम भाई के भाई भी लोग थे तो, मैं भी उनके साथ में था उस रेट में और हमारे पुलिस सीपी सी, सर ने मैं इनको सीपी सर को पुलिस डिपार्टमेंट को ये धन्यवाद दूंगा सर बंडेरा शहर में भी हमारे बंडेरा शहर में जूनी बस्ती में नवी बस्ती में वहाँ पे बहुत बड़े बड़े लॉजिंग खुले हुए हैं और वहाँ पे नहीं क्या औरतों का सप्लाई भी हो रहा है अपने बाहर गाँव की औरतें आ रही है और वो सप्लाई कर रहे हैं इसमें सर आपको साथ देना पड़ेगा हमारा और ये यहाँ के धंधे सब बंद कराओ वरली मट्टी के भी धंधे बंद होना चाहिए आरे जो मेन आज जो उद्देश्य हमारे माताएं माता भंडार से, से आए इनके ऊपर कोई चीज का अन्याय मत देना उन्हें देना अगर ये चीज पे अगर अन्याय होगा तो मैं खुले आम इनके साथ में जनता के साथ में मैं यहाँ पे बैठ कर हम लोग बैठेंगे जय गौ बजे पाँच बजे डराते हैं कि अभी आपकी बिल्डिंग गिरने वाली है हमको टेंशन आता है हम लोग बीमार हो जाते है हमारा बीपी शूट होता है कल महाजन साहब और वाघाड़े साहब आए उन्होंने हमारे से सख्ती से नारी बात भी की है कि अभी आपकी बिल्डिंग गिरने वाली है हम अभी आप आप बताइए कि हमने हमारी पूंजी पूंजी जमा करके यहाँ पे हमने एक छोटा सा फ्लैट लिए है हमें वो हमारा फ्लैट खुद का है और हमें यहाँ इतनी तकलीफ हो रही है हमारे को बिल्डर से तकलीफ नहीं किसी से तकलीफ नहीं है सिर्फ एक कॉरपोरेशन के जो लोग हैं, वही हमको आके धमकाते हैं यही हमारी मांग है कि ऐसा होना नहीं चाहिए जो अतिक्रमण है वो हमको सिर्फ पेपर वर्क में दिए जाए हम उसको पढ़ेंगे और हमको हम उनको अतिक्रमण निकालने के सहयोग करेंगे उनका स्वागत भी करेंगे बस ये दो शब्द बोलती हूँ मैं मिश्र ज्योति सहस्रबुद्ध धन्यवाद उससे वो हमारे ऊपर हराशमेंट कर रहे हैं हम इतने डरे हुए हैं बहुत लोगों की तबीयत भी ख़राब हो गई है कि हमारे आगे चल के कुछ हो ना जाए बिल्डिंग गिर ना जाए जो हमारी मेहनत की पूंजी लगाई है वो कुछ हो ना जाए जो हम लोन पे ले चुके हैं घर लोन जो हम गवर्नमेंट सर्वेंट है जो है वो लोन पर ले चुके हैं उससे कुछ प्रॉब्लम हो जाए और हमारा घर चले जाए इसकी वजह से हम देखो हम छोटे छोटे बच्चे को छोड़ के स्कूल में या तो घरों में छोड़ के हम यहाँ पे आए हैं और सर को डेपुटेशन दिया है सर ने हमको आश्वासन दिया है है कि अगले अगली बार अगर उनको भेजेंगे जो महाजन सर वो महाजन सर जो आए थे वो रवि राणा का लेटर लेके आए थे उन्होंने जो आयुक्त तो सर को कुछ पता नहीं है जो उन्होंने अभी हमको बताया है जो भी कार्रवाई हो उनको जो तो महाजी महादेशर को बताया कि कार्रवाई लेटर लेके जाओ आप इनको इंटीमेशन दो पहले की तभी कार्रवाई होनी चाहिए ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया है मतलब आपका स्पष्ट ये कहना है कि बनने के युवा आमदार रवि कुमार जी राणा है प्रेशर में आके महानगर पालिका का अधिकारी आपके ऊपर प्रेशर ला रहे हैं और कार्रवाई करने की धमकी दे रहे हैं ऐसा कहना आपका जी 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 हमारा सभी लोग राष्ट्र के सभी लोगों का यही कहना है की उन्होंने ये जबरदस्ती कार्रवाई हमारे राष्ट्र के ऊपर आमदार रवि राणा जी उनकी ये कार्रवाई हो रही है इसके पहले वो हमारे राजस्टाउनशिप में आ चुके हैं और हमें वो राजस्टाउनशिप इतनी अच्छी है बहुत अच्छी है आपने अच्छा हुआ यहाँ पे घर लिया है उन्होंने खुद हमसे बोला है उनके हमारे पिछले साल राखी भी बांधी है उन लोगों को और फिर जो जो भाइयों को हमने राखी बांधी है जिसको राखी बांधी है वो अपनी बहनों के घर उजाड़ रहे हैं ये कौन सी बात है बताइए आप फिर हम क्या करेंगे हमारे छोटे छोटे बच्चों को लेकर कहाँ जाएंगे अगर ऐसा हुआ तो आपका। ये जो हमने छोटा सा घर लिया है राजट में पूंजे पूंजी जमा करके लिया है अगर ये ऐसे मनवा के लोग आएंगे और ऐसी मौज माफ करके जाएंगे तो हम सबको तो डर लगेगा ही लगेगा ना क्यों नहीं लगेगा हम सबको डर अगर हमारी बिल्डिंग गिर जाए कहीं कुछ हो जाए तो हम किस किसके पास जाएंगे किसको सवाल पूछेंगे ये अभी ऐसा होना ही नहीं चाहिए हमारे टाउनशिप में बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए ये सब इनका खेल है ये खेल उनका उनके पास रहना चाहिए हमको कुछ परेशानी होनी नहीं चाहिए यही कहना है हमारा आप बोलिए बोलिए सर बोली सर ने हमको परेशानी में नहीं डालना चाहिए अगर उनके परेशानी उनके चलते अगर हम टाउनशिप वासियों को अगर कुछ होता है तो इसका जिम्मेदार कौन रहेगा यदि किसी को अटैक आ जाता है तो वो हमारी आजच महाराष्ट्र टुडे 24 फोर न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा पहा